Yeah, so we'll continue with where we stopped in the last class. So we were doing the variation of G with height and depth. Now today we'll do variation of G with respect to effect of shape of Earth. Okay, and apart from that, we'll also do variation of G due to the rotation of Earth about its own axis. So shape of Earth के हिसाब से अगर आप देखोगे तो जो इक्वेटोरियल लाइन है वहां पे रेडियस जो इक्वेटर पे जो रेडियस है दैट इज लार्जर देन रेडियस एट पोल्स. तो बिकॉज इट इज जी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू, सिंस जी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर ऑफ द रेडियस, सो दैट्स व्हाई स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस. सो दैट्स व्हाई यू विल फाइंड दैट बिकॉज आर ई सिंस रेडियस ऑफ अर्थ इज ग्रेटर देन रेडियस एट पोल्स. So this implies G at Earth equator, sorry, radius at equator is greater than radius at poles. So acceleration due to gravity at equator will be less than acceleration due to gravity at poles. So Earth is not a perfect sphere; it is flattened at the poles and bulges out at the equator. So equatorial radius RE of the Earth is about 21 kilometer greater than polar radius. So the radius at equator is 21 kilometer more than polar radius, and because small g is gm by r square, since g and m are constant, that means the acceleration of due to gravity is inversely proportional to square of the distance. So thus we conclude that the value of g is least at the equator and maximum at the poles. So g ka value least at equator or maximum at poles hai. It means the value of acceleration due to gravity increases as we go from equator to poles. So equator se pole tak jayenge to wo increase karega g ka value. So as we go from equator to poles, g increases. Is it clear? Yes, sir. Now effect of latitude, that is due to rotation of Earth about its own axis. So latitude at a place is defined as the angle which the line joining the place to center of the Earth make with the equatorial plane. So jaise it is generally denoted by letter lambda. So agar ye is point ka latitude nikalna hai to yahan se center of Earth ko jo line join karega aur wo equatorial plane se jo angle bana raha hai, theek hai, तो लाइन ज्वाइनिंग द प्लेस टू द सेंटर ऑफ द अर्थ मेक्स विद द इक्वेटोरियल एंगल. तो इक्वेटोरियल प्लेन से जो एंगल बना रहा है, दिस एंगल इज नोन एज लैटिट्यूड ऑफ अ प्लेस. इट इज जनरली डिनोटेड बाय लेटर लैम्डा. लैटिट्यूड एट अ प्लेस पी इज एंगल पीओई, दैट इज लैम्डा, एज इज एविडेंट फ्रॉम द फिगर. लैम्डा इज इक्वल टू 0 डिग्री एट इक्वेटर. तो यहाँ पे ये 0 डिग्री होगा और यहाँ पे ये 90 डिग्री होगा. Now consider Earth to be a perfect sphere of mass m and radius r with center O. तो हम लोग Earth को अगर perfect sphere मानते हैं, right? So the whole mass of the Earth can be supposed to be concentrated at the center O, right? तो हम लोग पूरे mass को let's say यहाँ पे O पे consider करते हैं, center O पे. As Earth rotate about its polar axis from west to east, okay? So Earth rotates from west to east. Every particle lying on the surface moves along a horizontal circle with same angular velocity as that of Earth. Now, the center of Earth, center of each circle lies on the polar axis. हर point जो है, जो भी, जैसे हम लोगों ने बात किया था, rigid body कभी भी जब rotate करता है किसी axis के about, तो जितने points उस rigid body पे है वो सारे एक circular motion को circular motion cover करते हैं. और वो सारे सर्कुलर मोशंस का जो सेंटर है वो इस एक्सिस पे ही लाई करता है, जिस एक्सिस के अबाउट इसको हम लोग रोटेट करते हैं. सो द सेंटर ऑफ ईच सर्कल लाइज ऑन द पोलर एक्सिस. नाउ कंसीडर अ पार्टिकल ऑफ मास एम एट पॉइंट पी ऑफ लैटिट्यूड लैम्डा. इफ अर्थ इज रोटेटिंग थ्रू द पोलर एक्सिस एन एस, अबाउट इट्स पोलर एक्सिस एन एस विद कॉन्स्टेंट एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा, then particle at P also rotates and describes a horizontal circle of radius small r, right? So small r is equal to PC, which is equal to OP cos lambda. So ये देखो, ये अगर lambda है तो ये भी lambda होगा, और ये OP
cos lambda हमारा small r हो गया, radius हो गया इस circle का, तो small r is equal to op cos lambda और capital R cos lambda हो गया. Capital R is basically the radius of the earth. Clear यहां तक? ठीक. तो हमारे पास आ गया small r, पीछे से हमारे पास है small r is equal to capital R into cos into lambda. Now let g dash be the acceleration due to gravity at P, then rotation of earth, when rotation of earth is taken into account, then apparent weight of the particle at P is equal to mg dash. So basically, जो यहाँ पे देखो क्या होगा, इस particle पे एक centrifugal force लगेगा और दूसरा जो ये gravitational force है, इन दोनों का जो resultant होगा उसके along weight act करता है इन दोनों force के. So mg और m omega square r इन दोनों का resultant. तो अगर हम parallelogram law से complete करें इस parallelogram को, तो ये pb जो होगा वो resultant weight बताएगा, which is equal to mg dash. So g dash अगर निकालना होगा तो m से divide कर देंगे, यहाँ पे भी m common ले लो, तो सब में से m cancel हो जाएगा दोनों तरफ left side और right side में, right? So ये m और m, m square हो गया, बाहर आएगा तो m हो जाएगा. So g dash is equal to g square plus r square omega 4 minus 2g r omega square cos lambda. Cos 180 minus lambda, basically ये अगर lambda है तो इनके बीच का angle ये जो होगा, this is 180 minus lambda. Cos 180 minus lambda second quadrant में negative होता है, इसीलिए minus 2g r omega square cos lambda. अब g dash will be equal to g square plus r, small r को हम लोग r cos lambda लिख सकते हैं. So which is equal to r square cos square lambda omega 4 minus g r cos lambda omega square cos. तो ये जो small r को फिर से capital R cos lambda लिख देते हैं. तो अब ये हो गया, g को बाहर ले लिया हम लोगों ने सब में से, right? So this is equal to 1 plus r square omega 4 g square, क्योंकि यहाँ g नहीं था तो g से multiply करना और divide करना पड़ेगा square से, तो एक square वाला g अंदर रह जाएगा cos square lambda. और उसके अलावा यहाँ पे single g है, हम लोग g square बाहर कर रहे हैं तभी square root के बाहर g आता है, तो यहाँ पे एक नीचे एक और g आएगा, तो 2 r omega square by g cos square lambda, right? Raised to the power 1/2. अब g का वैल्यू 9.8, r का वैल्यू ये डालेंगे, ओमेगा का वैल्यू 2π/T, टाइम पीरियड मतलब 24 आवर्स में एक पूरा रोटेशन होता है, ये सारा वैल्यूज अगर हम लोग सब्स्टिट्यूट करते हैं तो r ओमेगा स्क्वायर बाय g, इसका जो वैल्यू है r ओमेगा स्क्वायर बाय g 1/289 हो गया. नाउ सिंस द वैल्यू ऑफ r ओमेगा स्क्वायर g इज वेरी स्मॉल, therefore the terms with its square and of higher power can be neglected. So we have, if you see this, देखो 1/289 जो हम लोग कर रहे हैं ये बहुत छोटा क्वांटिटी है, 1/289 अगर हम लोग करेंगे, so this is 3.46 into 10 to the power minus 3. हम लोग क्या कर रहे हैं उसका square root निकाल, right? R omega square g का हम लोग square root निकाल रहे हैं. So therefore the terms with its square R omega square g and of higher power can be neglected. तो यहाँ पे R omega square g, तो इसको अगर हम लोग replace करते हैं binomial theorem से, एक तो पहले इसको neglect कर लेंगे, है ना, R omega square g का जो power है ये जो है this. So, इसको तुम निकालोगे तो ये क्या है, आर ओमेगा स्क्वायर जी का स्क्वायर पावर टू द पावर टू है. तो सिंस आर स्क्वायर ओमेगा जी, आर ओमेगा स्क्वायर बाय जी इज अ स्मॉल क्वांटिटी, द स्क्वायर ऑफ दैट विल बी स्टिल स्मॉलर, सो वी विल नेग्लेक्ट दिस, दिस विल बी इक्वल टू जीरो. तो अब हमारे पास वन बच गया और ये वाला टर्म बच गया, ठीक है. इसमें भी बिकॉज वन के रेस्पेक्ट में ये बहुत छोटा क्वांटिटी हो जाएगा, तो बाइनोमियल एक्सपेंशन हमें पता है 1 प्लस एक्स रेज टू द पावर एन होता है और एक्स का वैल्यू 1 से बहुत छोटा होता है. सो इफ एक्स इज वेरी वेरी लेस देन 1, तो ये जो वैल्यू आ जाता है ये 1 प्लस एन एक्स हो जाता है,
this is how we expand the binomial thing. When we expand it, we'll get this. Rest of the terms we leave it. हम उसको छोड़ देते हैं, मतलब वो क्योंकि x के powers में चला जाता है, उन सबको neglect कर देते हैं. तो ये इसका approximate value होता है binomial theorem से जो हमें मिलता है. तो approximate value अगर यहाँ पे, because r omega square g छोटा है, r omega square by g, तो ये वाला quantity will be very less as compared to one. तो 1 by 2 को आके इससे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो g dash is g times 1 minus 1 by 2 into this whole quantity. So 2 and 2 gets cancelled. So we will get 1 minus r omega square cos square lambda by g. Right? So g को अगर common ले लोगे LCM, तो यहाँ पे g minus ये पूरा ये वाला g आके इससे cancel हो जाएगा. So g minus r omega square cos square lambda. तो g dash देखो g से छोटा है, g dash is less than g. तो इसका मतलब क्या हुआ, जैसे जैसे आप lambda, right? So thus from 27 it is clear that acceleration due to gravity decreases on account of rotation of earth. है ना, omega जितना ज्यादा होगा उतना जो है rotation से ये change करेगा, increases with increase in latitude. तो मतलब कि latitude जब बढ़ाओगे है ना, तो cos lambda decrease करेगा, लैम्डा बढ़ेगा तो कॉस लैम्डा डिक्रीज करेगा, कॉस लैम्डा डिक्रीज करेगा तो ये जो नंबर को जो आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो वो लेसर अमाउंट ऑफ नंबर तुम सब्ट्रैक्ट करोगे जी से, तो जी का वैल्यू क्या होगा, जी डैश का वैल्यू ये इंक्रीज करेगा. सो इट इज क्लियर दैट ड्यू टू एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी डिक्रीजेज ऑन अकाउंट ऑफ रोटेशन एंड इंक्रीजेज विथ इंक्रीज इन लैटिट्यूड. सो ओमेगा बढ़ाने से इट विल डिक्रीज, और लैम्डा बढ़ाने से वो फिर से इंक्रीज करेगा. क्लियर है बच्चों? यस सर. ओमेगा पे और लैम्डा पे कैसे डिपेंड कर रहा है आगे समझ. ओमेगा इंक्रीज करने से ये क्वांटिटी पूरा इंक्रीज करेगा, जो नंबर तुम सब्ट्रैक्ट करो तो जी डैश का वैल्यू डिक्रीज करेगा, और लैम्डा इंक्रीज करने से ये वैल्यू डिक्रीज करेगा तो जी डैश का वैल्यू इंक्रीज करेगा. इज इट क्लियर टू एवरीवन? भाई आ गया समझ या नहीं आया समझ? हाँ सर आ गया. हाँ अमृत तुम्हारी बात तो सुनाई पड़ गई, बाकियों की सुनाई नहीं पड़ रही ना, बाकी सब मौन व्रत पे हैं. समझ आ गया सर. पहले बार में ही बोल लिया करो, इतना क्यों मेरा एनर्जी खर्च कराते हो कि भाई आया नहीं आया. तीसरा, इट इंक्रीजेस विद इंक्रीज इन लैटिट्यूड ऑफ द प्लेस. बेसिकली लैटिट्यूड इंक्रीज करेगा मतलब लैम्डा इंक्रीज करने का मतलब लैटिट्यूड इंक्रीज करना, तो इट इंक्रीजेस विद इंक्रीज इन लैटिट्यूड ऑफ द प्लेस. अच्छा अब हम लोग देखते हैं कि जी डैश का वैल्यू, तो हमारे पास इक्वेशन है g डैश इज इक्वल टू g माइनस r ओमेगा स्क्वायर cos स्क्वायर लैम्डा, ये हमारा वैल्यू है g डैश का. अब ये कह रहा है एट इक्वेटर, जब इक्वेटर पे लैम्डा जीरो डिग्री होगा तो cos लैम्डा जीरो हो जाएगा, राइट? तो cos जीरो जो है वो वन हो जाएगा, है ना, लैम्डा जीरो है तो cos 0 का वैल्यू 1 हो गया, तो g dash is equal to g minus r omega square. तो जो अर्थ इक्वेटर पे जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है वो g minus r omega square है, विच इज मिनिमम. जब लैम्डा 90 डिग्री है, cos 90 0 है, तो g dash gp के बराबर हो जाएगा. सो दैट मीन्स g dash GP is equal to G minus R omega square into zero, which is equal to G. So clearly, acceleration due to gravity at the pole is maximum. Okay, यहाँ पे ये zero missing है, तो ना cos 90 का एक zero यहाँ पे आएगा, which is equal to G. Hence, the value of acceleration due to gravity is minimum at the equator and maximum at the poles. The value of acceleration due to gravity at poles will remain unchanged whether the earth is at rest or rotating. ठीक है, चाहे earth rest पे हो चाहे rotate करे,
पोल्स पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ओमेगा का कोई टर्म ही नहीं है यहाँ पे, राइट। दस द इफेक्ट ऑफ रोटेशन ऑफ अर्थ ऑन द वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज मैक्सिमम एट द इक्वेटर एंड इज मिनिमम एट द पोल्स। तो रोटेशन की वजह से जो इफेक्ट आता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे, वो मैक्सिमम इक्वेटर पे आएगा और मिनिमम जो है पोल्स पे जाएगा। तो इक्वेटर पे आप देख सकते हैं जैसा कि जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर हो जाता है, सो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट इक्वेटर इज जी माइनस आर ओमेगा स्क्वायर, और पोल्स पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट पोल इज इक्वल टू जी ओमेगा। सो यहाँ पे तो ओमेगा पे नहीं वेरी कर रहा है, यहाँ पे ओमेगा पे मैक्सिमम वेरी कर रहा है। क्लियर है बच्चों? यस सर। यस सर। ना यस सर। नाउ लेट्स सी दिस क्वेश्चन। क्वेश्चन में दे रखा है डिटरमाइन द स्पीड विद विच द अर्थ हैव टू रोटेट ऑन इट्स एक्सिस so that the person on the equator would weigh 2/5 as much as at present. So g at equator is equal to g minus r omega square. हमें omega निकालना है, speed with which the earth have to rotate. Take equatorial radius as 6400 kilometer, 2/5 as much as at present. So g at equator should be equal to 2/5 of g, which is equal to है ना g minus r omega square, ठीक है ना। हम लोग सीधे स्पेशल केस लेके चल रहे हैं, बेसिकली g of earth is g minus r omega square cos square lambda at equator lambda is equal to zero, तो वही चीज आएगा, ठीक है। at equator लैम्डा इज इक्वल टू जीरो, तो ये वाला क्वांटिटी आ गया इसके बाद। सो 2/5 जी इज जी माइनस दिस, सो आर ओमेगा स्क्वायर इज जी माइनस 2/5 जी, सो दिस इज 3/5 जी, सो दिस विल बी इक्वल टू ओमेगा स्क्वायर इज 3/5 जी डिवाइडेड बाय रेडियस ऑफ अर्थ। सो ओमेगा इज इक्वल टू रूट अंडर 3/5, जी का वैल्यू 9.8 ले लेंगे और रेडियस ऑफ अर्थ 6.4 × 10^6 हो गया। तो ओमेगा का वैल्यू अगर कैलकुलेट करते हैं इससे 3 × 9.8 / 5, 5.88 divided by 6.4 और इसका स्क्वायर रूट कर लेंगे तो 0.95, दैट मींस 9.585 into 10^-3 और एक हुआ -4 रेडियन पर सेकेंड। क्लियर है बच्चों? यस सर। यस सर। अमृत। हाँ सर। आप अंकित जी को फोन कीजिएगा, उनको बोलिएगा कि मेरे पास ये केवीपीवाई का मटेरियल नहीं है, तो आपको बस बायो का चाहिए ना, बाकी तो सब है। तो बायो का आप क्या बोलिएगा कि उनको कि सर से बात करके, मेरे से बात करके हमको याद दिला दें, बायो का हम जेरोक्स करवा के यहाँ से मटेरियल आपको कुरियर करवा दें, ठीक है? हाँ जी सर। केवीपीवाई वाला जो एग्जाम है सर, उसके फॉर्म्स एंड ऑल अभी भी भर सकते हैं लाइक, या खत्म हो गई डेट? नहीं, अभी डेट तो नहीं खत्म हुआ है। ओके सर, देख लेना एक बार वेबसाइट पे जाके। ओके सर।
It will be held online. 30th October तक last date. Okay. Okay sir. 31st January को. Okay sir. और यहाँ पे दिल्ली में सेंटर है और ग्रेटर नोएडा में भी है. नोएडा में भी सेंटर है. ठीक है. ओके सर. और एप्लीकेशन ऑनलाइन एप्लीकेशन है, जाके फिल करके आप यू कैन यू नो डू द फॉर्मेलिटीज. कितने लोगों ने भर लिया फॉर्म? सर मैंने भर लिया. अच्छा, और किसने भरा है? ईशा मैंने. दो लोग हो गए. ईशा. हाँ, और किसने भरा है? माधव भैया. हाँ सर, अभी अभी नहीं भरा. तो भर लेना, सो रहे हैं क्या? कर लीजिए. नहीं सर, भर लूंगा. आज भर दीजिएगा, आज या कल तक में मैक्सिमम. ठीक है सर. Everyone should fill the form. Basically, those whosoever is, you know, there in either IIT or NEET classes, or even if you are not there in IIT or NEET classes, you should please fill this form. Okay? पहला exam है. Exam तो देखे देखो. Exam से क्या डरना है? चलिए आगे बढ़ते हैं. Now I don't have slides for these, so I'll be doing it here in ये word file only. बाद में फिर because इसका proofing वगैरह ज़्यादा मैंने किया नहीं है, तो जो mistakes होगा यही सही करके और then I'll share with you this only, the word file only or the PDF. Okay. So we know that gravitational field. अब देखो यहाँ से important चीज शुरू होता है. इसके पहले वाली चीजें तो mostly तुम 9th क्लास में पढ़ ही चुके थे. अभी यहां से क्या है कि यू शुड अंडरस्टैंड कि ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होता है, इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड क्या है. व्हाई? बिकॉज ये सारी चीजें हम लोग को 12th क्लास में इलेक्ट्रिक फील्ड वाले में काम आए. वहां पे बस चार्ज से यही सब चीज रिप्लेस हो जाता है. जहां पे मास है वहां चार्ज आ जाए. सो ग्रेविटेशनल फील्ड क्या है? वी नो दैट अर्थ अट्रैक्ट्स टूवर्ड्स इटसेल्फ. So sorry, Earth attracts everybody towards its center. According to Newton's law of gravitation, the force of attraction varies inversely as the square of the distance of the body from the center of the Earth. So this shows that in the space all around the Earth, its gravitational pull can be experienced by other material bodies. The same is true for every material body. So basically, क्या है कि अगर अर्थ के आसपास कहीं पे भी होंगे, राइट? सो अगर लेट्स से दिस इज द अर्थ और इसके आसपास इस पूरे रीजन में कोई भी दूसरा पार्टिकल जिसका मास m है वो इसके पास आता है, मतलब इसके इस फील्ड के अंदर आता है या इसके इसके रेंज में आता है, तो ये इस मास को क्या करता है? एक फोर्स से अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है. तो वो पूरा स्पेस अर्थ के आसपास का पूरा स्पेस जिसमें कि कोई भी दूसरा ऑब्जेक्ट आए तो दैट गेट्स अट्रैक्टेड टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ अर्थ, दैट होल स्पेस इज कॉल्ड ग्रेविटेशनल फील्ड. सो अगर आप डेफिनेशन देखो, द स्पेस अराउंड द मटेरियल बॉडी इन विच इट्स ग्रेविटेशनल पुल कैन बी एक्सपीरियंस्ड इज कॉल्ड ग्रेविटेशनल फील्ड. सो स्पेस अराउंड एनी मटेरियल बॉडी, इट कैन बी अर्थ और एनीथिंग, राइट? So the whole space around it in which any other body comes into that space gets attracted with this, you know, given body, then we say that this whole space is known as gravitational field of that small particle, of that material. So according to field concept, a material particle placed in space modifies the space around it. This modified space is called gravitational field. So when another material body is brought in this field,
it experiences a gravitational force of attraction due to interaction of gravitational field due to masses of the two particles. Okay. Now, intensity of gravitational field. The intensity of the gravitational field of a body at a point in the field is defined as the force experienced by the body of unit mass placed at that point, provided the presence of unit mass does not disturb the original gravitational field. So basically, the intensity of gravitational field, that is defined as the force experienced by a body of unit mass. So अगर हमारे पास कोई बॉडी है उसके पास कोई यूनिट मास का एक ऑब्जेक्ट लेकर आएंगे तो उस यूनिट मास पे जितना फोर्स लगेगा है ना दैट विल गिव यू द इंटेंसिटी ऑफ द ग्रेविटेशनल फील्ड इट इज ऑलवेज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऑफ द बॉडी हुज ग्रेविटेशनल फील्ड इज कंसिडर्ड तो इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड क्या है किधर है दैट इज टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द बॉडी जिधर की जिसके वजह से हम लोग ग्रेविटेशनल फील्ड निकाल रहे हैं Intensity of gravitational field at a point is a vector quantity and is denoted by I. So let M be the mass of a body with center of gravity at O. Let F be the gravitational force of attraction experienced by the test mass M naught. So basically, अगर समझो इसको, एक हमारे पास mass है capital M, है ना? और इसके gravitational field में एक दूसरा mass है जिसका mass है M naught, right? इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशन हम बोले इस डायरेक्शन में दोनों के सेंटर को ज्वाइन कर लो तो ये जो डायरेक्शन ये इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशन का डायरेक्शन होगा राइट नाउ सेंटर ऑफ ग्रेविटी इसका हो गया लेट एफ बी द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक्सपीरियंस बाय टेस्ट मास एम नॉट इधर जो एक फोर्स लग रहा है ये एफ है टेस्ट मास के ऊपर When placed at P, ये P point पे रखा है in a gravitational field of the body where OP is x, ये जो distance दे रखा है, this distance is equal to x. Now according to Newton's law of gravitation से जो force जो है gravitational force gmm naught divided by x square हो जाएगा, ये force हो गया. अब कह रहा है intensity of gravitational field will be I is equal to ये क्या बोल रखा है देखो intensity of gravitational field के लिए कि is defined as force by a body of unit mass मतलब force को mass से इस unit mass से divide कर दो ठीक है experienced by a body of unit mass means m naught अगर unit mass का होगा तो F by m naught is equal to दोनों तरफ m naught से divide कर दो तो ये gm by x square हो गया और इसको ठीक है ये m not divide हो गया this is equal to g m by x square अब अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखोगे नेगेटिव साइन ये बताता है कि ये ऑपोजिट डायरेक्शन में है मतलब टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ दिस पार्टिकल तो I is equal to minus g m by x square x here negative sign shows the gravitational intensity is of attractive nature नेगेटिव साइन ये बताता है कि अट्रैक्टिव नेचर है भाई x जो होगा इसका वो इस डायरेक्शन में होगा उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में होना है तो इसीलिए माइनस जी एम बाय एक्स स्क्वायर एक्स कैप सो हियर नेगेटिव साइन शोज दैट ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी इज ऑफ अट्रैक्टिव नेचर क्लियर है बच्चों So it means that intensity of gravitational field at a point in the gravitational field is defined as is equal to acceleration of the test mass placed at that point. ठीक है जब हम minus gm by x square कह रहे हैं तो ये क्या हो रहा है acceleration of the test mass. So unit of intensity of gravitational field is newton per kg or meter per second square. So intensity of gravitational field का unit जो है newton per kg है और या meter per second square. और यही अगर हम लोगों को सीजीएस सिस्टम में निकालना है तो डाइन पर और सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर नाउ डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी तो ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला एफ बाय एम नॉट
F फोर्स का क्या है M1 L1 T-2 उसको मास से कर देंगे तो MM कैंसिल हो गया M0 L T-2 Now important points intensity of gravitational field at a point is a vector quantity So ये तो हमें पता है कि intensity of gravitational field एक vector quantity है Second dimensional formula of intensity of gravitational field is same as that of acceleration due to gravity हमने देखा meter per second square इसका unit है तो acceleration due to gravity का same unit होगा और ऐसे भी F by M कर रहे हैं force by mass acceleration ही होता है तीसरा intensity of gravitational field at a point inside a hollow spherical cell is zero तो spherical cell के अंदर zero होगा intensity of gravitational field fourth है the intensity of gravitational field at a point outside the spherical cell is same as if the entire mass of the shell is concentrated at the center of the cell तो भाई सेल के अंदर अगर हम लोग को ग्रेविटेशनल फील्ड निकालना है तो वो जीरो मिलेगा सेल के बाहर ग्रेविटेशनल फील्ड उसी के बराबर होगा जैसा कि अगर पूरा चार्ज इस सेल पे जो है वो सॉरी पूरा मास जो इस सेल पे अगर यहाँ पे होगा तो जो ग्रेविटेशनल फील्ड होगा दैट इज सेम एज पॉइंट मास की वजह से जो ग्रेविटेशनल फील्ड है और ये जो सेल के वजह से जो ग्रेविटेशनल फील्ड है दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा Since intensity of gravitational field at a location is equal to acceleration due to gravity g, so the variation of I or g with respect to r for a spherical cell of radius r is shown in the figure and for solid cell sphere of radius r is also shown in the figure. So, yahan pe dekho intensity ya gravitational field, hum log gravity, acceleration due to gravity nikal rahe hain ek spherical shell mein, r ke distance, matlab, jaise jab tak interior hoga, उस स्फीयर के स्फेरिकल सेल के वहां इंटेंसिटी जीरो होगा जब आर पे आएगा सरफेस पे इंटेंसिटी मैक्सिमम होगा और सरफेस से दूर जाएगा तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस तो ये पैराबोलिक पाथ हो जाता है उसके बाद उसी तरह जब हम लोग स्फीयर की बात करेंगे है ना सॉलिड स्फीयर के बारे में तो सॉलिड स्फीयर में क्या है इंटेंसिटी धीरे धीरे बढ़ेगा जैसे जैसे सेंटर से दूर जाएंगे इंटेंसिटी इंक्रीज होगा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और बाद में जाके इंटेंसिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल स्क्वायर के हो जाता है तो ये वाला पोर्शन और इधर वाला पोर्शन दोनों सेम मतलब एक स्फीयर के बाहर और एक स्फेरिकल सेल के बाहर दोनों जगह जो इंटेंसिटी है वो सेम होता है मतलब दोनों केस में हम लोग पूरा मास कहाँ कंसिडर समझेंगे पूरा मास इज कॉन्सेंट्रेटेड ऑल मास इज कॉन्सेंट्रेटेड एट द सेंटर ऑफ द स्फेरिकल सेल और द सॉलिड स्फीयर इज दिस क्लियर टू एवरीवन यस सर नाउ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल So gravitational potential at a point in a gravitational field of a body is defined as the amount of work done in bringing a body of unit mass from infinity to that point without acceleration. Yaad karo ye electric potential ka definition 10th class mein rate the. So work done per unit test charge in bringing a test charge from infinity to a point. Yaad aaya? So wahi same cheez hai. वर्क डन पर यूनिट मास वहां पर यूनिट टेस्ट चार्ज था वर्क डन पर यूनिट मास फ्रॉम इंफिनिटी टू अ पॉइंट इज नोन एज ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ऑफ दैट पॉइंट तो जैसे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वहां पड़ा था वो सेम चीज ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है सो इफ डब्ल्यू इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन ब्रिंगिंग अ बॉडी ऑफ मास एम फ्रॉम इंफिनिटी टू अ पॉइंट पी इन द ग्रेविटेशनल फील्ड विदाउट एक्सेलरेशन देन द ग्रेविटेशनल पोटेंशियल at p is given as work done by m naught w by m naught gravitational potential kya hai ek scalar quantity hai since work done is scalar so unit of gravitational potential at a point in si is joule per kg theek hai to gravitational potential ka jo unit hai that is joule per kg and in cgs system it is erg per gram so dimensional formula for gravitational potential So gravitational formula P is equal to W by M naught. So ML square T minus 2 divided by M, right? So M0 L square T minus 2.
तो ये ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का डायमेंशनल फॉर्मूला हो जाएगा, वर्क डन बाय मास, वर्क डन का एम वन एल स्क्वायर टी माइनस टू होता है, उसको मास से कर दोगे तो एम जीरो एल स्क्वायर टी माइनस टू हो जाएगा, एल स्क्वायर टी माइनस टू हो गया ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल हो रहा फॉर्मूला लिखा हुआ। ठीक है, तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इज इक्वल टू डब्ल्यू बाय एम नॉट, दैट इज एम वन एल स्क्वायर टी माइनस टू, तो एम जीरो एल स्क्वायर टी माइनस टू हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? सो डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इज सेम एज दैट ऑफ स्क्वायर ऑफ द स्पीड ऑफ अ बॉडी, तो स्पीड के स्क्वायर के बराबर होता है इसका डायमेंशनल फॉर्मूला। नाउ expression for gravitational potential at a point let earth be a perfect sphere of radius r and mass m. The mass of the earth can be supposed to be concentrated at its center O. Let us calculate the gravitational potential at any point P where OP is equal to r and r is greater than capital R. मतलब exterior point पे अगर हम लोग निकाल दें तो ये हमारे पास एक अर्थ एक परफेक्ट स्फीयर मान लेते हैं, इसका रेडियस कैपिटल R है, मास m है। The mass of the earth can be supposed to be concentrated at its center O, or ये point P है, OP is equal to R है, कोई point P यहाँ पे मान लेते हैं, right? और इस point पे जो ये distance है R है, so if R is greater than capital R, the exterior पे पहुँच गया, तो join OP and produce it onwards. Take two points A and B on this line such that OA is equal to X and AB is equal to DX. So, if you see this, figure bana hua hai. So, I'll just draw the figure. So, this is Earth. So, this is point P. This point is O. इसको अगर हम लोग एक्सटेंड कर देते हैं एक पॉइंट बी हो गया, दूसरा पॉइंट ए हो गया, ठीक है। सो बी ओ पी इज इक्वल टू आर, दिस डिस्टेंस इज इक्वल टू आर, द रेडियस इज कैपिटल आर एंड दिस डिस्टेंस इज ए तक जो डिस्टेंस है वो एक्स है, ठीक है, और ये जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस dx। नाउ द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऑफ अ बॉडी ऑफ यूनिट मास एट पॉइंट ए, एक यूनिट मास का पॉइंट ए उस पर जो फोर्स लगेगा जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर होता है, तो जी एम इंटू वन बाय एक्स स्क्वायर। Now this is gm by x square. Now, so ये distance पूरा यहाँ तक x मान, this whole distance till here is x, and this distance is dx. So, gm by x square हो गया। Now small amount of work done in bringing the unit mass body without acceleration through a small distance dx. तो अगर हम लोग इसको
ये जो इस पॉइंट ए पे है, ए से अगर बी तक लेके आएंगे तो जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो कितना होगा, डी एक्स से हम लोग डिस्प्लेस करते हैं इसको, तो फोर्स लग रहा है जी एम बाई एक्स स्क्वायर और उसको डिस्प्लेस कर रहे हैं डी एक्स से, तो वर्क डन क्या हो जाएगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, राइट, एफ इंटू डी एक्स मीन्स जी एम बाई एक्स स्क्वायर इंटू डी एक्स हो गया, राइट, सो दिस इज जी एम बाई एक्स स्क्वायर इंटू डी एक्स. नाउ दिस इज द स्मॉल अमाउंट ऑफ वर्क डन. सो अब अगर हम लोग को टोटल वर्क डन निकालना है, सो टोटल वर्क डन इन ब्रिंगिंग द बॉडी ऑफ यूनिट मास फ्रॉम इंफिनिटी टू अ पॉइंट पी, इंफिनिटी से पॉइंट पी तक लेके आना है, तो इनिशियल जो इसका डिस्टेंस इंफिनिटी था, फाइनल आर हो गया जी एम बाई आर स्क्वायर और डी एक्स है जी एम बाई एक्स स्क्वायर, जी एम बाई एक्स स्क्वायर डी एक्स हो गया. तो इसको अब हम लोग इंटीग्रेट करेंगे तो हमें पता है माइनस जी एम बाई एक्स हो गया और जो लिमिट है इंफिनिटी से आर हम लोग करेंगे, वन बाई एक्स स्क्वायर का माइनस वन बाई एक्स होता है, और इसका अगर हम लोग अपर लिमिट और लोअर लिमिट डालेंगे, माइनस जी एम वन बाय आर माइनस वन बाय इन्फिनिटी, वन बाय इन्फिनिटी जीरो हो गया तो माइनस जी एम बाय आर हो गया, तो वर्क डन माइनस जी एम बाय आर है, और ये बेसिकली तो जो पोटेंशियल है किसी भी पॉइंट पे, दिस इज इक्वल टू वर्क डन राइट पर यूनिट मास, तो दैट इज माइनस जी एम बाय आर. We do the corrections. So this work done is the measure of gravitational potential P, that is potential at P is equal to minus Gm upon R. So from this equation, the potential at any point P, which is equal to minus Gm by R, right? We note that the gravitational potential at any point is at point is always negative. When R is equal to infinity, potential is zero. So जब हम लोग कहते हैं कि infinity से किसी point पे लेके आते हैं, तो infinity पे potential कितना हो गया? Zero हो गया. तो voltage at infinity, gravitational potential at infinity is equal to zero. Hence, gravitational potential is maximum at infinity. और जैसे जैसे पास लाएंगे वो negative होता जाएगा. V at P, potential at P is minus Gm by R. है ना, जी एम और आर कुछ भी नेगेटिव नहीं होता है, तो नेगेटिव साइन आगे लगा हुआ है, मतलब ये नेगेटिव वैल्यू है. तो नेगेटिव वैल्यू है तो इन्फिनिटी पे मैक्सिमम वैल्यू होगा, जैसे जैसे पास लाएंगे वो कम होता जाएगा. एट द सरफेस ऑफ द अर्थ, दैट इज आर इज इक्वल टू कैपिटल आर. तो जब सरफेस ऑफ अर्थ पे चले जाएंगे, so at the surface of earth, therefore potential at p dash is equal to gm by r ho jayega. to yahan pe small r ke jagah capital r kar lete hain. so now now we have to find this table helps us in finding gravitational potential of different objects at different places. So first is agar hum solid sphere consider kare, a solid sphere of radius r,
mass m with center at O. So position at the point of observation. So when the point lies outside the sphere at a distance r from O, तो अलग अलग पॉइंट पे ये ग्रेविटेशनल पोटेंशियल हम लोग को बताया हुआ है. तो अगर एक एक्सटर्नल पॉइंट पे हम लोग बात करते हैं, राइट, सो फॉर एन एक्सटर्नल पॉइंट व्हेन स्मॉल आर इज ग्रेटर देन कैपिटल आर, मींस द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर ऑफ दिस ऑब्जेक्ट, सेंटर ऑफ मास is greater than the radius of this sphere. So when point lies outside the sphere, that is small r is greater than capital R. So in that case, V is minus gm by R, in gravitational intensity is gm by R square. Okay. So when point mass lies on the surface of sphere, that is R, so in that case, V is equal to minus gm by R and I is equal to gm by R square, which is equal to acceleration due to gravity. And similarly, when point lies inside the sphere, that is R is less than R. So in that case, V is equal to minus gm 3R square minus R square by 2R cube. So ye sab derivation sab hai. Abhi aap log ko derivation utna nahi karna hai. To ye basically aapko sare values as it is aap yaad kar lo. Basically hum log jab 12th क्लास में जाएंगे तो ये सब डिटेल में डेरिवेशन भी करेंगे, राइट, अभी डेरिवेशंस की जरूरत नहीं है, ठीक है, मतलब सीबीएसई के लिए एटलीस्ट जरूरत नहीं है. उसके बाद हॉलो स्फीयर ऑफ रेडियस आर के लिए अगर हम चेक करते हैं, इसको थोड़ा अरेंज कर दें आपके लिए, so hollow sphere of radius r, mass m with center at O. So when point p lies outside the sphere, you know, so jab ek point sphere ke outside hai, to ye hum log solid sphere ke liye nikale the alag alag position pe gravitational potential, jab wo point exterior to the sphere hai, jab sphere ke surface pe hai aur jab sphere ke andar hai, to ye hum logon ne solid sphere ke liye nikala. अब हॉलो स्फीयर के लिए अगर हम लोग निकालते हैं, जब एक्सटर्नल पॉइंट पे हॉलो स्फीयर में पोटेंशियल निकालेंगे तो वो तो सेम होगा, यहाँ पे माइनस जी एम बाय आर और इधर भी माइनस जी एम बाय आर, इंटेंसिटी जी एम बाय आर स्क्वायर, ये भी सेम है. जब सरफेस पे आएंगे यहाँ पे भी वैल्यू सेम है, बट सरफेस के अंदर जब जाएंगे तो पोटेंशियल तो हर जगह पे माइनस जी एम बाय आर होता है, बट इंटेंसिटी, ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी जीरो हो जाएगा यहाँ. So you need to remember these, you know, properly. और ये वाला जो पोर्शन है ना, ये we'll do it in IIT वाला, ये कि किस तरह से ये वैल्यू आता है, डेरिवेशन है, आप इंटीग्रेट करके निकालेंगे हम लोग. Now gravitational potential energy. So we'll do this gravitational potential energy ke aage wala cheez in the next class. Mere khayal se do class aur lagega hum log ko khatam karne mein. So I'll share all these slides and then once we are done, we'll share this soft copy of this as well. Uske alawa fir do teen chapter ho jayega to fir se main print kara dunga aapke liye third wala. Theek hai bachcho? We'll stop here for the day. Okay. So let's meet up after 5 minutes for maths class.